राधा मेरी बाधा हरो श्री वृषभान कुमारी। तो श्री कृष्ण भगवान पे दीनो तन मन जारी। श्री राधा के दीवान कन्हैया यशोदा राजकुमार। राधा के दीवान कन्हैया यशोदा राजकुमार। अरे नाचे संग संग राधा के वृंदावन की नो रास। नाचे संग संग राधा वृंदावन की रास। पकड़े अंगुरिया श्री राधा की नाचे कृष्ण मुरारे। पकड़िया मुरिया श्री राधा की नाचे कृष्ण मुरारे। अरे लूट लूट ददी माखन खायो। अरे सखियन फिरे पिछारे। लूट लूट ददी माखन खायो सखियन फिरे पिछारे। अरे प्रेम दीवाने मेरी टेर सुनो। प्रेम दीवाने मेरी टेर सुनो। तुम्हें तेरे दास तुम्हारे। प्रेम दीवान मेरी टेर सुनो तुम तेरे दास तुम्हारे। हाँ राजपूत कैसी टहल वेली जामे गावे ब्रजेश कुमार। राजपूत के सिटयल वेली जमे गाद ब्रजेश कुमार। अरे लाज रखो रे विपदा हरो तुम। हाँ लाज रखो रे विपदा हरो श्री राधा के भरतार। राज हरि पधारो श्री राधा के भरतारे। अरे लाज रखो रे विपदा हरो श्री राधा के भरतार। लाज रखो विपदारो श्री राधा के भरतारे। आदरणीय श्रोतागण, आज हम राजपूत कैसेट के माध्यम से ये जो कहानी लेके चल रहे हैं सोरंगा भाग 7। क्षमा करें, जैसा भाग 6 में हमने दिया है। सोरंगा सदा वृक्ष से वो पुरानी बात निभाने के बाद में उसे जब अपने परिवार की याद आई है तो अपने पति से मिलने के लिए चलने लगी। मगर क्षमा करें, कुछ लोग यहाँ पर शंका ये करते हैं, जो हमने ये कहा है कि पति से बढ़कर के प्रेमी का दर्जा होता है। माफ करें, इनके है किस्मत में संयोग वियोग ही लिखा था, इसलिए बुद्धि इसे बही आ गई। सोरंगा वो बात निभाने के बाद वही बात कि हार के ये सान में और काटेंगे कराटे। वो बात निभाने के बाद जब चलने लगी तो सदा वृक्ष समझाने लगा, लेकिन सोरंगा ने एक भी बात नहीं मानी। सोरंगा चलने लगी, सदा वृक्ष हैरान। तो मार्ग घेर कहने लगो, सुन नारी धरी ध्यान। सोरंगा की रास्ता घेर ली सदा वृक्ष ने और जवाब दिया सोरंगा, अरे मेरे पीछे तूने पतित जोयरी सोरंगा। सब जीवन झेले दुख जी। मेरे पीछे तूने पतित जोयरी सोरंगा। सब जीवन झेले दुख जी।
सुख की घड़ी तो अब मिली अरे मेरी प्यारी, कहा करो पति घर जाई जी। अरे सुख की घड़ी तो मेरी प्यारी, क्या करो पति घर जाई। सोरंगा सोचने लगी, याद पति की आई रही अरे मेरे करता, बे हाथ न ठोकता खात जी। अरे यार पति की आई रही है मेरे करता, हाँ, याद पति की आई रही अरे बरमा जी, बे हाथ न ठोकता खात जी। अरे यार पति की आई रही है परमानी, दोस्तों बहुत समझाया रास्ता को घेर करके सदा वृक्ष ने, लेकिन अरे एक न मानी सोरंगा ने बड़ी हटीली नारी, हाय एक न मानी सोरंगा ने बड़ी हटीली नारी, सदा वृक्ष ने बाएं पकड़ के बहुत नारी पुचकारी। महाराज कर गई प्रेमी के संघात, चली है अपने पद से मिलने छोड़ प्रेमी को साथ। दोस्तों सोरंगा ने एक भी बात नहीं मानी और सदा वृक्ष को छोड़ करके अपने पति से मिलने की चाहत में वो स्त्री आगे चली। सदा वृक्ष सोचने लगा अब जा रही है तो चली जान दे, अब जो कुछ होगा वो देखा जाएगा। वो स्त्री अरे पति के ढिंग जब गई, पति ने लई के नजर घुमाई, किसी बे तो बाकी आज छोड़ के तोले महात्मा हो चुकी थी। अब वे अपने पति के ढेंगा गई, सोचने लगी अब हमें जरूर अपनाए लेंगे, लेकिन पति के ढिंग जब गई, पति ने लई के नजर घुमाई, ओ हाथ जोड़ के सोरंगा ने पति को अरज सुनाई। पति के ढिंग जब गई, पति ने लई के नजर घुमाई, नजर घुमाई, और हाथ जोड़ी सोरंगा ने के पति को अर्ज सुनाई। सोरंगा जवाब देने लगी, महाराज सुना मेरे भर पार छोड़ के पार, सुना मेरे भर पार छोड़ के प्यार पास में आई, पास में आई। हित करके ली जो मोह को कंठ लगाई, हित करके ली जो मोह को कंठ लगाई। सोरंगा अपने पति के करीब पहुंच गई, लेकिन सोरंगा की याद में इधर वो सोरंगा की याद को छोड़ करके महात्मा हो बैठी। अब सोरंगा जब अपने पति के करीब पहुंच गई
लेकिन सोरंगा की ओर निहार करके पति ने नजर घुमा ली। दूर खड़ी हो गई सोरंगा और अपने पति से दोनों हाथ जोड़ करके विनती करने लगी, महाराज मैं अपने प्यार को छोड़ करके और तुम्हारे करीब आई हूं, मुझे अपना लीजिए। मैंने तुमसे क्या कहा? अब अरे नारी की नाई सुनी बे रहे अब माला फेरी। नारी की अवना सुनी बे रहे माला फेरी। अरे नारी की अब नाई सुनी बे रहे अब माला फेरी। नारी की अवना सुनी बे रहे माला फेरी। अब वो सोरंगा की ओर कोई गौर नहीं की और पति जब सोचने लगो अब हमारे लिए तो जब मरी ही गई, नहीं नहीं हम इसे नहीं अपनाएंगे। अब वो सोरंगा नाम की लड़की अरे पाए परी बिनती करी, जाने पाए परी बिनती करी, न दो न कोई ध्यान पाई परी बिनती करी उड़ाओ न कोई ध्यान। अरे मेरी समझ में तू मरी गई, बोले मेरी समझ में तू मरी गई, तू डर जा यहाँ से नारी। मेरी समझ में मरी गई मैं आया से। दोस्तों सोरंगा ने बहुत विनती की लेकिन एक भी बात जो थी उनके पति ने नहीं सुनी न मानी और जवाब दिया हमारे लिए तो तू मरी ही गई, अब जहां तेरी मर्जी हो वहां चली जा। मर्जी क्या, सब घर का बंटा ढार हो गया और तूने अपने प्रेमी को नहीं छोड़ा, चली जा वहीं जहां तुझे प्यार मिले, जहां तेरा भरतार मिले, मुझे नहीं चाहिए। तो बात न मानी नारी की, सुनो मित्र चितलाए, संध्या के वक्त में रे हरि से ध्यान लगाए। वे तो करे करे के याद लला बाबा हो गए। अब संजा जब भई सुबह आंखें बंद करके भगवान को भजन करे में लीन भय। सोरंगा जे सोची आखिर को है तो हमारे पति, चलो ऐसे न मानिए ऐसे मानिए। अब वे संजा को भजन करे के लिए बैठे। सोरंगा जो हती नाई गई और उनके पास बैठी गई। जब बिन्ने आंखें बंद करी भगवान को भजन करे को तो ने सोरंगा ने कान ते के धर्म सकी किलकारी। सोरंगा ने कान ते के धर्म सकी किलकारी। अब तो भजन भजन में बाधा पड़ गया। उन चिमटा लो उठाई दे के नारी फटकारी। महाराज बेशरम नारी बड़ी बदकार, प्रभु भजन में नारी अभागी रही तू दादूदार। अब तो सोरंगा जब हंसी करने लगी मजाक करने लगी लेकिन उन्हें वो बात लला अच्छी नहीं लगी। महात्मा हो गए हैं तो अब इन्हें चिमटा उठाओ और सोरंगा में दो चार ले दे हमें। अब सोरंगा
अरे जब पति गो खिसियाई जाली नारी नाई अपनाई सोरंगा की एक भी बात नहीं सुनी। अब सोरंगा जो थी वो हताश हो करके सोचने लगी मैंने अपना प्रेमी भी छोड़ दिया और प्रेमी को छोड़ने के बाद पति की आस लगाई, पति ने भी हमें धक्का दे दिया। अब मैं कहां जाऊंगी, कहां जाऊंगी। ओ तो सोरंगा की बात पे सदा विरक्ष हैरान, बात न मानी नारी ने मेरो कर डारो अपमान। सदा वृक्ष उधर सोरंगा की याद में परेशान है, सोचने लगा कि ये सोरंगा वही है जो अपने घर को जला करके हमारे पास आई, लेकिन आज हमें छोड़ गई, धोखा दे गई। स्त्री के ऊपर विश्वास किया और वो भी धोखा दे गई। इधर सोरंगा अपने पति की आस छोड़ करके सोचने लगी अब हम प्रेमी के सामने कैसे मुंह दिखाएंगे, लेकिन प्रेमी की याद करके अपने पति को छोड़ करके सोरंगा बड़ी मन में सोचने लगी कि नाय नारी पहचानी। उस पति ने अरे नाय नारी पहचानी, छोड़ दया मोकू मजदार। सोचने लगी सोरंगा अपने पति के बारे में, ये क्या हुआ, ये क्या हुआ। गई थी हरि भजन को कन लगी कपास, पति की आस लेकर के मैं पास गई थी लेकिन उन्होंने धोखा दे दिया। महाराज एक दिवस कर लाए शादी, एक दिवस कर लाए शादी, आज मेरी हुई रही बर्बादी। कदर नहीं तुम जानी, छोड़ी दया मजधार। पति की आस छोड़ करके दोबारा फिर जंगल की ओर बढ़ी है, सोच रही है क्या लिखा है मेरी किस्मत में। अरे किस्मत का दोष कहाँ है, दोष है मेरे कर्म का, जो अपने प्रेमी को धोखा दे करके पति के ऊपर विश्वास करके चली आई, लेकिन पति ने मुझे पत्थर से पटक दिया।
घर की रही न बनकी, ब्रजेश किन से कहीं में मन की। अब मैं घर की रही न बनकी, ब्रजेश किस से कहीं में मन की। दिल में है रानी, अरे दिल में है रानी, छोड़ी दई है माजर। सौरंगा अपने पति की याद करके आगे को बढ़ती चली गई। सोचने लगी कि आज तुम हमें भूल गए, वो दिन याद होगा जब तुम मेरे पीछे एक दिन जेल में बंद थे। लेकिन आज चलो छोड़ो, मेरी किस्मत में अगर सुख लिखा होता, सुख लिखा होता तो इस तरीके की ठोकरें नहीं खाती। आगे को बढ़ती चली गई। सोरंगा चलती गई, पहुंची महल के द्वार। कौन से द्वार पर? सीधे सदा वृक्ष के द्वार पर। जब उसे उन्हें ठुकराए दो, तब उन्हें दोबारा फिर प्रेमी की याद आई और वहीं पहुंची। सोरंगा चलती गई, पहुंची महल के द्वार। जादूगरनी नारी तब रही ताहिने मार। जादूगरनी आई और सोरंगा से जवाब दो, कह रही अपने पति की याद करके और तू यहाँ से छोड़ के चली गई, अब काहे को जो मुंह दिखाए बेको आई। और जादूगरनी ने जवाब दो, अब काहे को आना मानी अरी मेरी गुइया, कोई काहे को बदन माली नदी। जादूगरनी सदा वृक्ष तो नहीं मिला। अब वो जादूगरनी जवाब देने लगी, सोरंगा अब जब काली सूरत लेके यहाँ काय को आई। अरे पति के संग रजनी कटियरी ओरी देहा, तू सोई पाऊं पसारी जी। मतलब अपनों ने कारी के, अरे मेरी बहना दैया भाजी पीठी दिखाई जी। मतलब अपनों ने कारी के, अरे मेरी बहना भाजी पीठी दिखाई जी। अरे दूध सी मखरिया ने कारी की, अरे मेरी गुइया, कोई दो प्रेमी को फेंक जी। पति से परेशान होकर के सोरंगा जैसी सदा वृक्ष की याद करके आगे को बढ़ी है, लेकिन जादूगरनी ताहने मारने लगी। और जवाब दो, अब काहे को आई है?
पहले तो प्रेमी के साथ में रही, फिर तुम्हें अपना पति सुहानो, तो धोखा दे के भाज गई, तो अब काहे को आई? तो सोरंगा ने जवाब दो, देख जादूगरनी, तू ताहने न मार, हमारी केवल एक बात थी, जिस बात के पीछे हमने दर बदर ठोकरें खाई। तू रही ताहने मार, मैंने अपनी बात निभाई। तू रही ताहने मार, मैंने अपनी बात निभाई। एक रात के पीछे सब जीवन तकलीफ उठाई। महाराज छोड़ दो मैंने निज भरतार, सदा वृक्ष संग नाग निभाई के दिखाई दो अपनो प्यार। जादूगरनी काय द्वार से हमें भजाई रही है, ओरी जादूगरनी काय द्वार से हमें भजाई रही है। जादूगरनी से जवाब दो, हमने एक रात के पीछे अपनी जिंदगी को जिंदगी नहीं समझा, और सदा वृक्ष से प्यार करने के बाद में सारी जिंदगी हो गई मुसीबतें उठाते हुए। तो ने जादूगरनी बोली, ओरी चुपेरा चुपेरा, अरे तूने कैसी बात निभाई, काऊ की भली नहीं हुई पाई। बात निभाई, काऊ की भली नहीं हुई पाई। प्यार नहीं तेरी चतुराई, करके प्रेम दो ठुकराई। जादूगरनी ने जवाब दो, जे प्यार कहाँ है, जे तो तेरी एक चतुरता, एक चालाकी। जो प्रेमी को ठुकराए के फिर पति की याद आई, इस भजी चली गई, चली जाओ यहाँ से। जादूगरनी ने किवाड़ बंद करे और भीतर चली गई। अब वो सोरंगा सोरंगा, अरे हुई मन में लली जब लौट के चली पिछारी रे। हुई मन में मन ही न लली जब लौट के चली पिछारी रे। सुख की छोटी, हाय सुख की छोटी छींट परी, और दुख बरसायत भारी रे। अपनी करनी पर पछताने लगी सोरंगा, सोचने लगी सारी जिंदगी में दुख की वर्षा हुई, लेकिन सुख की एक छोटी सी छींट पड़ी, अब क्या होगा। जैसे तैसे आई सुबह गढ़ी, हाय बॉबी दई निकारी रे। पति प्रेमी दोनों छूटे में घूमी मारी
दोस्तों, सोरंगा रोती हुई वहां से आगे के लिए बढ़ जाती है, लेकिन उसका सहारा कुछ भी नहीं रहा। प्रेमी था वो भी जुदा हो गया, पति ने ठुकरा दिया। हृदय में बड़े विचार आ रहे हैं। उधर सदा वृक्ष के दिमाग में ये विचार आ रहे हैं कि सोरंगा ने एक रात के पीछे मेरे साथ रहने के लिए सारी जिंदगी मुसीबतें उठाई। सदा वृक्ष एक बाग में खेल के आए शिकार, हारो थको भाई बाग में सोई गओ पांव पसार। दोस्तों, सदा वृक्ष जब लेट करके एक बगीचा में घनी छाया निहार करके सो जाता है, उसी समय तुरंत सोरंगा आगे को बढ़ती हुई चली गई। लेकिन भगवान की ऐसी दया भई लला, वे जाए कि सोरंगा जो थी सदा वृक्ष को मिल गई, लेकिन सदा वृक्ष सो रहा था। तो सदा वृक्ष को देख के बनती ने पैर बढ़ाई और हाथ बढ़ायो जगान को, पर लीनो तुरंत हटाई। सदा वृक्ष के पास बैठ गई, जगाने के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन साहस ने काम नहीं दिया। सोचने लगी कि सदा वृक्ष को मैंने ठुकरा दिया, अब नहीं नहीं। सदा वृक्ष के पास बैठ गई लला, अब हाथ बढ़ा रही जगाए के लिए, लेकिन ना जगाए पाओ। मन में सोचने लगी कि दिल तो कहता है गले से न जुदा होने दो, दिल तो कहता है गले से न जुदा होने दो, कंठ से कंठ को दिन रात मिला रहने दो। ढेंगा बैठी है, सदा वृक्ष सोए रहे हैं, सोच रही जगाए लें न जगाए, एक मन को हाथ के जगाए लें, लगी रान दे न जगाए। एक दिल कहता है कि बात जगा के कर लो, एक दिल कहता है कि बात जगा के कर लो, एक दिल कहता है चुपचाप पड़ा रहने दो, एक दिल कहता है चुपचाप पड़ा रहने दो। सोचते रही, लेकिन सदा वृक्ष को उसने जगाया नहीं। और वो सोरंगा जो थी सदा वृक्ष को छोड़ने के बाद में वहां से अरे छोड़ के प्रेमी को चली गई, सर धुन धुन के पछतावे। हिम्मत नाए पड़ी कि इन्हें जगाए लें, क्योंकि जगाए तो कैसे जगाए, हमने इनकी बात नहीं मानी। अब सोरंगा रोती हुई आगे बढ़ गई और लला बाई बुढ़िया के ढेंगा पहुंची। कहाँ कहाँ? हाँ, बाई बुढ़िया पे बैठ के भरी जेठ रही दिल खावे। अरे देख धीर बैठार के बन कही पुरानी बात भाई, धीरज बैठार के कोई कही पुरानी बात। सदा
वृक्ष को सोता हुआ छोड़ करके सोरंगा आगे बढ़ गई। और जब उस बुढ़िया से मिली है तो बुढ़िया ने जवाब दिया, बेटी पहचान लिया मुझे? नहीं पहचाना तुमने, मैं वही हूँ, घबराओ नहीं, आप घबराओ नहीं, जैसे कुछ होगा और जो भी कुछ होगा हम तुम्हारे साथ में रहम करेंगे। उसी समय दोस्तों सोरंगा जो थी बुढ़िया के पास रहने लगी। दोस्तों इधर पति जो है तो सो पति को जब दिमाग में झटका लगो कि जी हमने बड़ो बड़ो करो, जो घरे आई हमारी औरत है, हम बेई तो हैं बाके पीछे पीछे घूमत रहे, और घरे आई तब हमने ठकराई दई। इतने उनके पति से कई लोग न समझाए, सात परे की नार को और तूने दो ठुकराए। कुछ लोग बोले पागल भाव, सोरंगा ते औरत है और ते पास आई और तूने भाई ठुकराए तो अपनाओ ना। अब वो पति करनी पे पछताई, करूं क्या हाय बुद्धि गई मारी, और जो समय भर के मैंने रे ठुकराई सुंदरी नारी। अब वो पति व्याकुल हो गया दोस्तों, छोड़ के सब घर बार, छोड़ के सब घर बार, भजो भरतार न करी अबारी। और कितक गई सोरंगा मेरी प्यारी। ऋषिदेव ये तो पति भाजो सोरंगा की याद करके तो नहीं है। देवेंद्र सिंह ग्राम रोहिला के अब की राखे मान हमार, और सदा सुखारी जीवन रही प्यारो बढ़े कुटुंब परिवार। और नाम रोहिला की भूमि में हर जाए धरे अवतार, और 501 रुपया यद दे भैया भेजे भुजा बढ़ा। और थंगई बल्ली रतन सिंह की जाना सुनियो की तलगा। एक ग्राम गढ़िया की रे भूमि में जाए रविंद्र धरे अवतार। और दोनों दोस्तों के घटे सभा में राखे आज हमारी लाज। बहे कन्हैया ये सुबह छैया तुम्हारे बिगड़े सुधारे काज। प्रमोद ड्राइवर सूजापुर के राखे आज हमारे मान। राजपूत हरनाथ सिंह जी के ड्राइवर आज बहेली राज। और थंगई बल्ली प्रेमचंद की उर्फ मुखिया पहुंचे आज। ग्राम गढ़िया की रे भूमि में नाहर शेर धरे अवतार। और कट्टर फानी का कसबा को हिजड़ाती है मरद हुई जाए। एक गजबर छाती अलग ले साढ़े 7 हाथ बुधवार। इधर दोस्तों वहीं आ जाइए, सदा वृक्ष जो था वो सोरंगा की याद में व्याकुल है, और इधर पति सोरंगा की याद करके भाग खड़ा हुआ, सोचने लगा कि सोरंगा के पास मुझे जरूर पहुंचना है। अब सोरंगा के पास के लिए जब भागा है, सोचने लगा है कि मैं कहां जाऊं, कैसे पता लगाऊं। लेकिन सोरंगा के पास जब पहुंच गया उस बुढ़िया के करीब,
अपन पति को दूर से आत वो देखो लला सुबह मुंह फेरी के ठाड़ी हुई ऋषि गुरुजी मुंह फेरी के जैसा ठाड़ी हुई कि जब हम इनके पास गए थे इन्होंने हमें ठुकरा दिया। अब नहीं चाहिए मुझे पति। अब वे सोरंगा के लला पीछे पीछे घूमन लगे, पति जो हते सो। और जवाब दो, अरे प्राणन प्यारी नारी तू अरी सोरंगा, कोई तेरे तेरो भरोसा सदा वृक्ष हैरान है सोरंगा की याद करके। अब सोरंगा पति जो था उसका पीछे पीछे घूम रहा है, लेकिन सोरंगा लला उनसे कैसे बात नहीं करी। और जब बात नहीं करी तो वो पति जो था अरे पीछे पीछे दे फिर बने देखो नयो न की ओर पीछे पीछे वे फिर बने देखो नयो न की ओर और विनती करे सब कुछ कहे आखिर तेरो भरता रहे।
पीछे घूम रहे, लेकिन बाने कोई बात नहीं करी। बोले को पति जो है तो हाय लगू नसीबा में पीछे फिरे, माने देखो न कियो रे। लगू नसीबा में पीछे फिरे, चितई न कियो रे। उनने कोई बात सोरंगा ने ना करी अपने पति से। अब पति बड़ा हैरान है, सोच रहा है क्या करें। तो ने दोनों हाथ जोड़ के उनको पति बोलो, सोरंगा आज तुम पत्थर दिल की हो गई हो। वो समय याद कीजिए जब तुम मेरे पास गई थी, हमसे भूल हो गई, मुझे क्षमा कर दीजिए। मेरी प्राणन प्यारी नारी भूल हुई गई भारी। अरे मेरी प्राणन प्यारी नारी भूल हुई गई भारी। मेरो करियो माफ कसूर रे, मेरे घर की उजियारी। महाराज तुम बिना कोई न हमें दिखाई, भूल चूक कर माफ मेरी कली जो मोई अपनाए। काए बन के आज बेवफा मोह को फेर की खड़ी भई। काए बन के आज बेवफा मोह को फेर की खड़ी भई। दोस्तों, उस पति ने बड़ी विनती की, लेकिन एक भी बात पति की नहीं सुनी और सोरंगा बैठ गई। सदा वृक्ष की याद करके पछताने लगी कि मैंने बुरा किया जो अपने पति को धोखा दिया। तो सदा वृक्ष जो है तो काउ तरीका से घूमत भोलला। अरे रथ लेके बेटा चलो अरे बरमा जी, कोई जादूगरनी संग में नारी जी। कहाँ गई रे कि ना भकिलही अरे सोरंगा, कोई तुम बिना कछो न दिखाई जी। जादूगरनी को साथ में लेके सदावृक्ष सोरंगा की याद करके जब ढूंढने लगा, रथ लेके और लला बाई बाग में पहुंच गए, जहां उनकी स्त्री और पति पीछे पीछे घूम रहा है। लेकिन सोरंगा ने सदावृक्ष को आते हुए जब देखा, जो देखो सोई भजी दही अरे अब देसु, कोई करनी पे पछताई दी। जो देखो सोई भजी दही कोई करनी पे पछताई दी। अरे जो देखो सोई भजी दही अरे मेरे भैया, कोई करनी पे पछताई दी। दोस्तों, जैसे ही सोरंगा ने सदावृक्ष को दूर से आते हुए देखा, अपने पति के याद को भूल करके सोरंगा सदावृक्ष की ओर भागी। लेकिन
दूर से, अरे प्रेमी की सकल निहारी, और भागी सोरंगा नारी। पति पीछे पीछे घूम रहा था, पति को छोड़ करके सोरंगा सदा वृक्ष की सूरत को निहार करके भागी। अरे भर जेठ नारी किला कारी, किला कारी, किला कारी, छोड़ी तुम्हें भई मेरी ख्वारी। दोस्तों, सदा वृक्ष के पास पहुंच गई है, दोनों आंखों में आंसुओं की धारा लेकर के जवाब दिया, महाराज तुम्हें छोड़ करके ना ही मैं घर की रही न घाट की रही, अब मैं कहां जाएं। सदा वृक्ष की जेठ भर करके जिस समय रोने लगी है वो, सुने सोरंगा के बिन सुरक भय ने न कहे झुजलाई। जादूगरनी अंगेला बड़ी और सदा वृक्ष की जेठ भरे जहां सोरंगा खड़ी थी, जादूगरनी ने आए कि वहां से अलग करो, जवाब दो, शर्म नहीं आई तुझे बेवफा औरत। अपने पति के पास चली गई और दोबारा फिर प्रेमी के पास आ गई। सुन नारी के बिन सुरक भय ने न कहे झुजलाई, अरे बेवफा नारी शर्म नहीं आई। दो प्रेमी को छोड़ गई मुख मोड़ नारी अन्यायी, भज गई तू घर से लौट काए को आई। हाथ पकड़ के सोरंगा को जादूगरनी ने अलग हटा लिया और कहने लगी, अरे बेवफा औरत, अपनी सूरत दिखाने से पहले तुझे मर जाना चाहिए था। तो प्रेमी को छोड़ गई मुख मोड़ के नारी अन्यायी, भज गई तू घर को छोड़ लौट क्यों आई। अब तो दोस्तों उस बुढ़िया के पास में सोरंगा, सोरंगा का पति, सदा वृक्ष और जादूगरनी सब मिल गए। अब जादूगरनी ने सदा वृक्ष से हटा दिया उस औरत को और जवाब दिया, शर्म नहीं आई तुझे बेहा, अरे मर जा डूब कहीं पानी में, अरे गोरी बेहा रही बिरथा मुख दिखाई। और वो जादूगरनी बोली, अरी बेवफा नारी री अरी ओरी बेखा, कोई ने कसरम नहीं आई जी। अरी योरी देखा
आई मुख दिखान जी। अरे तो प्रेमी को छोड़ दिया हरि देहा, फिर आई मुख दिखलाने। जादूगरनी कहने लगी, अरे अभागी औरत, शर्म आनी चाहिए तुझे, अपने प्रेमी को छोड़ करके भाग गई, दोबारा फिर आ गई। अब तो दोस्तों सोरंगा कहने लगी, सहेली अब जैसा तुझे अच्छा लगे वैसा कहो, लेकिन मैंने अपनी बात को निभाने के लिए अपनी जिंदगी को जिंदगी नहीं समझा, अपने फूलों की सेज को एक कांटों में बदल दिया। मैं एक बात के निभाने के पीछे मेरी जिंदगी फूल से सूल बन गई, लेकिन आज मत मारे सखी ताहने मैंने अपनी बात निभाई। हाय सुन के इतनी बात रे जादूगरनी झुदलाई, महाराज बड़ी है नारियरी बदकार, हृदय के धोखा सदा जब को आज जकेरी की बात निभाई। जादूगरनी कहने लगी, जरा से पानी में डूब करके मर जा, शर्म नहीं आती तुझे, मौत दिखाती हुई सामने खड़ी है। उसी समय दोस्तों जादूगरनी के वचन सुनने के बाद अपने पति को तो छोड़ दिया और सदा वृक्ष की जेठ भर करके सोरंगा रोने लगी। जब रोने लगी उसके बाद में, हाय सदा वृक्ष को देख के मिल गई आज सुकुमारी। सदा वृक्ष की जेठ भर के सोरंगा जमीन पर गिर गई। सदा वृक्ष को देख के क्या गिर गई है सुकुमारी। बाई गम में मर गई रे, हाय बाई गम में मर गई रे सोरंगा प्राणन प्यारी। सोरंगा वो बात सुनने के बाद में ताहने उससे सहन नहीं हुए, सदा वृक्ष के चेहरा की ओर निहार करके पछाड़ खा करके गिर गई। परिणाम ये हुआ कि उसने उस प्रेमी की याद में अपने प्राणों को छोड़ दिया। महाराज देख के लोग भय हैरान, बारे प्रेम दीवानी प्रेम में दे गई अपनी जान। बाजी बा अपने पति को छोड़ करके प्रेमी के पीछे जान दे गई, लेकिन अब देश प्रेमी लोग इसी प्रण पे जिया करते ही, प्रेम के नाम पर जो प्राण दिया करते ही, प्रेम के नाम पर जो प्राण दिया करते ही। क्या बुरा करते हैं जो प्रेम में दिल देते ही, अपने प्रेमी को भला क्या न दिया करते हैं, अपने प्रेमी को भला क्या न दिया करते हैं। बाजी बा आज वो सोरंगा अपने पति को छोड़ करके प्रेमी के पीछे जान दे गई, और जब सोरंगा खत्म हो गई, लेकिन बाहर प्रेम दीवाने सदा वृक्ष सोरंगा की लहज को उठाया। और उसके बाद में दोस्तों जादूगरनी के चेहरा की ओर फटी फटी आंखों से देखता रहा, सोचने लगा इस औरत ने मेरी स्त्री को मरवा दिया, चलो छोड़ो। हाय मुंह पे मुंह धर लो है रे कई अपनी जान गवाई। मुंह पे मुंह धर लो है रे कई अपनी जान गवाई, और बाहर प्रेम दीवाने लीनो जग में नाम कमाई। महाराज मरे और जिए हमेशा साथ, नहीं नेम प्रेम में कोई सुनो भ्रात हरनाथ। बाहरे प्रेम दीवाने प्रेम में मिलके जान गमाई दई है, बाहरे प्रेम दीवाने प्रेम में उसके जान गमाई दई है।
सोरंगा की याद करके सदा वृक्ष तड़प तड़प करके वहीं खत्म हो गया। और जब सदा वृक्ष खत्म हो गया, कहानी खत्म हो गई। अब तो वो जादूगरनी पछाड़े खा रही है। तब बुढ़िया ने जवाब दिया कि जादूगरनी, तुम ऐसा करो, सोरंगा के पति के साथ ही जिंदगी बिताओ। दोस्तों, सोरंगा के पति के साथ जादूगरनी को छोड़ दिया है और जादूगरनी को साथ लेकर के सोरंगा का पति वहां शासन करने लगा है सदा वृक्ष के राज्य में, शादी करने के बाद में। आज वो बुढ़िया रो रही है और सोच रही है कि दोनों सोए जा बाग में, अरे परमेश्वर, कोई एक नारी एक जवान जी। अरे दोनों सोए बाग में, अरे परमेश्वर, कोई एक नारी एक जवान जी। दोस्तों, सदा वृक्ष सोरंगा दोनों खत्म हो गए हैं। उनका अंतिम संस्कार करने के लिए बुढ़िया ने इंतजाम किया है। मगर क्षमा करें, इनकी कहानी तो खैर 7 जन्म की है। पहले जन्म में ऐसा हुआ था, बंदर बंदरिया बने थे। दूसरे जन्म में पुरुष स्त्री बने हैं। लेकिन इनका तीसरा जन्म, जब ये पुरुष नहीं बने हैं, श्यार श्यारनी बने हैं। क्षमा करें, अगर आपकी चाहत होगी तो इनका दूसरा जन्म हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे राजपूत कैसेट में। आज वो बुढ़िया रो रही है उन बच्चों को लेकर के, सोच रही है जन्म